नमस्कार दोस्तों, मैं ए3 मेडिकल हब से। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं बलगम की होने वाली खांसी के लिए। उसके लिए सिरप आता है ब्रोजेडेक्स। डॉक्टर रेड्डी इसको मैन्युफैक्चरिंग करती है। दोस्तों ब्रोजेडेक्स सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यह नाक और श्वसन नली को, फेफड़ों को, बलगम जमे हुए को क्लियर करती है, पतला करके बाहर निकालने का काम करती है और साथ साथ ठंडक का एहसास भी देती है। तो दोस्तों इसकी एमआरपी की बात करें तो 189 रुपये इसकी एमआरपी होती है। बहुत ही अच्छा सिरप है। अपने फिजिशियन डॉक्टर से कंसल्ट करके लें। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ।